सो हे गाइस, कुछ से आया मेरे मिस्टू का एक और पार्सल। ये तो मैं आपको दिखा चुकी हूँ पहले, तो दूसरा वाला है, ये मिस्टू अनबॉक्स कर रही है। सो गाइस, आपको बता दूँ कि ये पार्सल मुझे मिला है 211 रुपीज़ का, जो कि अभी है इसका प्राइस, आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने मेंशन किया हुआ है। सो गाइस, ये टॉप मुझे बहुत पसंद आया। आप इसकी फिटिंग देख सकते हैं और स्लीव भी काफ़ी अच्छी है, लॉन्ग, और मुझे ये बहुत पसंद आया। इसमें हम हाई वेस्टेड जीन्स पहन सकते हैं, जो कि इस पर बहुत अच्छी लगती है, इसी वजह से मैंने इसको मंगाया है। सॉफ्ट है एकदम, बहुत ही अच्छा है, मुझे तो पसंद आया। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएगा।